अभियान या ये बातें या ये ज्ञान सतत निरंतर चलता रहे, इसके लिए आपकी मेरी एक छोटी सी कोई एक एडजस्टमेंट हो जाए तो बहुत अच्छा। मैं ये चाहता हूं कि जो कुछ मैंने सीखा वो आप सीख लो। वंदे मातरम गुरुजी। मैं वाराणसी से जयप्रकाश बोल रहा हूँ। गुरुजी, मैं काफ़ी सालों से घुटने में दर्द और घुटने में कट कट की आवाज़ से परेशान था। ये बातें मैंने स्वस्थ समृद्ध भारत ग्रुप में शेयर की, जिसमें आपने मुझे बताया कि उसका समस्या किस कारण से होता है और उसका निवारण भी बताया कि मेथी के दाने, आधा चम्मच मेथी के दानों को पानी में भिगोकर सुबह उसको चबा खाकर और उसके पानी का सेवन करने की विधि बताई। इसका सेवन नियमित मैं 10-12 दिन से सेवन कर रहा हूँ, जिसमें कुछ बहुत तो नहीं, हाँ कुछ मुझे घुटने में आराम है। मुझे लगता है कि इसका नियमित सेवन से मेरा घुटना पूरी तरह ठीक हो जाएगा। गुरु जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस उपचार के लिए। धन्यवाद गुरु जी। वंदे मातरम। भाई राजीव दीक्षित जी के स्वप्न स्वस्थ, समृद्ध, स्वदेशी, स्वावलंबी, स्वाभिमानी परिवार, समाज एवं राष्ट्र के निर्माण में एक पहल। आप सब भी अपने अपने जीवन में भाई राजीव दीक्षित जी के व्याख्यानों को अवश्य सुने एवं प्रचार प्रसार करें। स्वस्थ समृद्ध परिवार के चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब करें, जिससे सफल एवं सरल घरेलू उपचार, परिणाम और अनुभव प्राप्त कर आप अपना विश्वास तथा ज्ञान बढ़ा सकें। अन्य आवश्यक जानकारियों हेतु डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवश्य पढ़ें। साथ ही किसी भी घरेलू चिकित्सकीय परामर्श हेतु भाई राजीव दीक्षित जी के एकलव्य रूपी शिष्य भाई गोविंद शरण प्रसाद जी, बहन मोनिका साहू, बहन ज्योति गुप्ता, होम्योपैथी चिकित्सक डॉक्टर वेद प्रकाश जी से व्यक्तिगत व्हाट्सएप संदेश पर संपर्क कर सकते हैं। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।